आज है हमारा डे 21 टू बिकम पूर टू। सो गाइस आज ना भाई हम लोग जा रहे हैं न्यू कार खरीदने। फटाफट चलते हैं हमारी रेड कलर की स्कॉर्पियो लेके, क्योंकि भाई हमको ना हमारे माफिया वाले बॉस ने हमारे सैलरी वाले पैसे दे दिए। तो वैसे पहुंच चुका हूँ शोरूम पे। फटाफट चलते हैं अंदर और बात करते हैं। तो गाइस मैंने इसके ना पैसे दे दिए। अगर हम खरीद रहे भाई न्यू पोर्शे, तो भाई फटाफट चलते हैं भाई स्कॉर्पियो की डिलीवरी लेने। तो गाइस आप देख सकते हैं भाई हमारी स्कॉर्पियो कितनी मस्त लग रही है भाई, रेड स्कॉर्पियो। अगर कोई वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल पर सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय। नेक्स्ट पार्ट सब्सक्राइब करें, बाय।